ब्यूरो चीफ जवार हुसैन मर्तजिस की रिपोर्ट के मुताबिक अपडेट करते हैं डिप्टी कमिश्नर खोशाब डॉक्टर जहांजेब हुसैन लाबर की ज़ेर सदारत फ्लड नदी नालों में तगयानी नकासियाब सफाई सुथराई और एमरजेंसी सूरत हाल से निपटने के हवाले से जायजा इजलास मुनक़िद हुआ। इजलास में एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू खोशाब अब्दुल्ला खान, असिस्टेंट कमिश्नर खोशाब चौधरी ज़ियाउल्लाह, एक्सीन इरीगेशन खोशाब अली रज़ा, इंचार्ज रेस्क्यू लेवल 1 2 अली हुसैन, सब इंजीनियर जाहिद खान, महकमा वासा, जिला कौंसिल और दीगर महकमों के अफसरान ने इजलास में शिरकत की। उन्होंने मानसून की बारिशों के दौरान और मुमकिन फ्लड की सूरत हाल और तैयारियों के हवाले से जायजा लिया। डिप्टी कमिश्नर खोशाब को एक्सीन इरीगेशन अली रज़ा, रेस्क्यू ऑफिसर खोशाब और सब इंजीनियर महकमा वासा जाहिद खान और दीगर महकमों के अफसरान ने दरियाए जहलम में फ्लड और मानसून बारिशों के बायस नदी नालों, नहरों और एमरजेंसी सूरत हाल से निपटने और तैयारियों और अपने अपने प्लान के हवाले से ब्रीफ किया और बताया कि किसी भी सूरत हाल पर बरवक्त काबू पाने के लिए तमाम आलात फंक्शनल करके टीमें तश्कील दे दी गई हैं। हम वक्त तैयार हैं। जिला भर की तमाम ड्रेन्स की डीसिल्टिंग का काम जारी है। डिप्टी कमिश्नर खोशाब ने तमाम मुतालिका अफसरान को वाज़ेह अहकाम जारी करते हुए कहा, महकमा वासा खोशाब, एमसीज, रेस्क्यू इरीगेशन और दीगर महकमों के अफसरान आपस में रवाबित और कोऑर्डिनेशन बढ़ाएं। तमाम ज़रूरी आलात हर वक्त फंक्शनल होने चाहिए। टीमों को अलर्ट पर रखा जाए। मुमकिन फ्लड या मानसून बारिशों के बायस तगयानी की सूरत में फौरी रिस्पांस दिया जाए। सूरत हाल को फौरी कवर किया जाए। अलावाज़ीन डिप्टी कमिश्नर खोशाब ने जिला खोशाब की चारों तहसीलों की ड्रेन्स, नहरों का दोबारा से सर्वे और मैप, तस्वीर समेत तहरीरी रिपोर्ट फौरी तौर पर पेश करने के अहकाम सादिर किए। वाइटल के पैक में मौजूद है इन 4 रंगों में से किसी एक रंग का कार्ड पर लिखा कोड व्हाट्सएप करें या फिर मिस कॉल करके अपना कोड दर्ज करवाएं। आज से आप भी वाइटल टी के पैक्स लाएं एंड गेट अ चांस टू विन बिग विद वाइटल। वाइटल पियो, जिंदगी जियो। वाइटल के पैक में